वातज कास कि जब खांसी वातज व्याधि की वजह से है, ऐसी खांसी जो रुक रुक करके हो रही है, लगातार हो रही है, नहीं रुक रही है, उस स्थिति में इस शतावर के जो पाउडर है, उस पाउडर को यदि आप थोड़े पिपली का चूर्ण मिला करके काढ़ा बना करके आप पीते हैं तो निश्चित रूप से जो आपकी खांसी है, रुक रुक करके होने वाली खांसी, जो सूखी खांसी है, उसमें तुरंत इससे लाभ होता है और आपकी खांसी इससे ठीक हो जाती है।